अस्सलाम वालेकुम दोस्तों। आज जो मैं आपके सामने मॉडल लेके आया हूँ वो मॉडल है क्यू मोबाइल है i8i। तो आज हम इसकी जो है एलसीडी और टच दोनों जो है रिप्लेस करने का तरीकाकार आपको बताएंगे। ये हमने फ़ोन को ऑन करना है, ये ऑन किया। इसकी एलसीडी टच लहदा है, तो एलसीडी भी जो है वो डैमेज है और टच जो है वो भी डैमेज हो चुका है। तो सबसे पहले हम इसे शुरू करते हैं। ये हमने फ़ोन को इसकी बैक उतार ली है, इसमें से हमने बैटरी निकाल ली है। तो मॉडल है i8i, क्यू मोबाइल i8i। तो अभी हम जो है इसके पेज ओपन करेंगे। तो ये स्ट्रिप उतारनी है, ऑन ऑफ और वॉल्यूम स्ट्रिप है, जो एलसीडी की स्ट्रिप उतार लेनी है। और फिर इसका जो टच की स्ट्रिप है वो अपने उतार लेनी है। इसके अंदर जो है मदरबोर्ड जो है इसका, उसके साथ जो है 2 पेज लगे हुए हैं, हमने इन पेजों को ओपन कर लेना है। तो इसकी किट जो है वो बिल्कुल आज़ाद होगी। तो अभी हम इसे जो है निकाल लेंगे। तो ये जो है हमने टच को उतार लिया है। तो इसकी एलसीडी भी टूटी हुई है, वो भी हम लगाएंगे। तो एक चीज़ का आपने ख्याल रखना है कि इसका माइक और ये जो रिंगर है ये एलसीडी के साथ ही जॉइन है। तो आपने ये पहले से ही उतार लेना है इसे। तो ये हमने इसके बदले में ये एलसीडी जो है दूसरे मॉडल की नई जो एलसीडी है, इसकी जो एलसीडी है वो 2 मॉडलों को इस्तेमाल होती है, i8i और S1 लाइट, दोनों की एलसीडी एक ही है। तो
और ये जो ग्लास है नीचे, ये जो ग्लास ऊपर होता है उसकी जगह हमने टच भी नया ले लिया है। तो ये हमने इसके ऊपर जो है खा लिया। ये हमारा जो है यूनिट की तरह ही बन गया, एलसीडी ज़्यादा लगा के और ये लगा के। तो अभी जो है हम इसे आरजी पहले चेक करेंगे ताकि एलसीडी जो है ये टच वो हमारे गले ना पड़ जाए। तो ये जो है हमने इसके साथ एलसीडी और टच को ज्वाइन कर लिया। अभी हम इसे ऑन करके चेक करेंगे। तो ये फ़ोन हमारा अल्हम्दुलिल्लाह ऑन हो गया। तो हमारा टच भी बिल्कुल ठीक काम कर रहा है। लॉक लगा, लॉक हमने कस्टमर से नहीं पूछा, तो हम इसकी जो रेस्टोरेंट है उसे हाई लो करके चेक करेंगे। तो ये ठीक काम कर रहा है। अभी हम इस फ़ोन को पैक करेंगे। तो अभी जो है हम इसको सही ओरिजिनल तरीके से पैक करेंगे। तो ये हमने एलसीडी का पेपर उतार लिया। ये हमने टच का पेपर उतार लेना। टच के नीचे भी जो इसकी पकड़ है वो पहले से बनी हुई है, लेकिन फिर भी हम जो है इसको हम i8 लगा लेंगे ताकि टच जो है खुद ब खुद ओपन ना हो। तो एलसीडी के नीचे जो है जो टेप बनी है हमने इसको उतार लेना है। ये i8 हमने पहले ही से जो है लगा लिए। तो एलसीडी को थोड़ा फिंगर के निशानों पर आ गए इसके, तो उनको जो है साफ करना है। तो ये जो है हमने टच के ऊपर फिट कर लिया। हमने पहले आरजी तौर पे लगा के चेक इसलिए किया था कि एलसीडी या टच में कोई फॉल्ट वगैरह हो तो हम उसे चेंज कर सकें, क्योंकि जब ऊपर फिट कर देना था तो उसका पेपर वगैरह हो तो फिर एलसीडी जो है हमारी वो वापस मार्केट में नहीं होती। तो इसलिए हमने जो है इसको चेक कर लिया था। अभी एलसीडी को मैंने कर लिया। ये जो स्ट्रिप है ऑन ऑफ की हमने इसको फिट कर लेना है। तो इसके दो पेज हैं, इसके अंदर वाली साइड में
तो उसके बाद जो है हमने इसकी एलसीडी के साथ स्ट्रिप है, ये पहली साइड पे जो है यानी उल्टी साइड पे ये रिंगर की है, और ये सीधी ऑन है जो ये माइक की है। तो हमने पहले जो रिंगर है उसे लगा लेना है, और फिर इसका माइक जो उतारा था हमने नहीं हो गया ओके जी हम इसे जो है पैक करने लगे हैं। ये हमने फ़ोन को पैक कर लिया। तो अभी हम इस फ़ोन को ऑन करके चेक कर लेते हैं। ये हमने फ़ोन को ऑन कर लिया, तो ये हमारा फ़ोन जो है ऑन हो गया है। अभी हम वीडियो तब तक के लिए स्टिल करते हैं जब तक ये जो है ऑन नहीं हो लेता। तो अभी जो है हम इसकी बैक लगा के इसे चेक कर लेते हैं। तो ये हमारा प्रोसेस जो है अल्हम्दुलिल्लाह सक्सेसफुल हो गया, क्लियर हो गया बिल्कुल। तो अगर आपको हमारी ये वीडियो अच्छी लगे तो हमारा चैनल सब्सक्राइब कीजिए। अस्सलाम वालेकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू।